किसान वीरों तुहाडा बराड़ कैटल फार्म से स्वागत किया जाता जी। जे किसी वीर ने अपने तो वीडियो बनानी हो तो अपने जरूर कंटैक्ट करो। अज की अपना फोन नंबर है जी 9501828521 वीरे अपना कंटैक्ट नंबर। अज की वीडियो पे पिंड वांदरा तो जिला मोगा पै जाता। बाकी की जानकारी आप बाई जी तो पुछते हैं। आ जाओ बाई जी। सत श्री अकाल बाई जी। सत श्री अकाल बाई। नाम की है वीर अपना? हर भगवान बाई। ठीक है वीर, अपने घर आना हो तो की ड्रैस है जी अपना? अपना है जी हर भगवान सिंह प्यो का नाम राम सिंह जी। ठीक हो जी। तो अपना घर किहड़ी नगाह के नज़दीक है जी? डोडा मोड़ के नेड़े घर आई अपना। ठीक है। जो इस टाइम स्क्रीन पर नंबर चल रहा वो बाई का नंबर है। तुम बाई नाल कंटैक्ट करके बाई के घर आ सकते हो। तो दसना चाहुंदे आ बाई के घर आप पहले भी एक वीडियो पाई सी, किदां दा रिजल्ट रहा जी? वधिया रिजल्ट रहा जी। किन्ने टाइम च पशु सेल हो गया है जी? 2 दिन हो गए सी। ठीक हो जी। तो अज अपने को किन्ने नग विकाऊ है जी? एक ही है जी। ये भी बाई घर की मझ ही है बाई हरगियां दी। दसो जी मझ की की डिटेल आई, किहड़े सूए सूंदी है जी? ये तीजे सूए सुंदी जी। तीजा सूआ सूंदी है। किन्ने दिनों की कच्ची है जी? ये बस 5-4 दिन की कच्ची। ठीक हो जी। तो पिछले सूए किन्ना कुछ दुध पाया जी? ये 15 लीटर दुध पाया जी। 15 लीटर दुध पाया। तुसीं वेख सकते हो बाई बाडी बांतर की चंगी आ। पिछों देख सकते हो चंगी है वीरे। कढ़ ली बाई बाहर पड़ी, सिंगां दी खुली है वीरे। वजन चा पूरी मझ बाई वेख सकते हो तुसीं। वेख सकते हो बाडी बांतर की चंगी आ। थल्लों देख सकते हो साफ आ बाई। तूरा देख सकते हो तुसीं। दरम्याने कद दी आ। चंगा हवाना मझ दा बाई। देख सकते हो कई बार पशु भी कैमरे तो डर जाता। देख सकते हो मेरे बाडी बनत की चंगी है। तो बाई जी की डिमांड करते हैं आप? ਇਹਦੀ 85000 कर रहे हैं। मुल बाई हरके 85000 करते हैं। मौके ते मानतान किया जाऊगा जी? हाँ जी मानतान किया जाऊगा। ठीक हो जी। तो अपना कंटैक्ट नंबर बोल दो जी। 87258 जी। हाँ जी। 83347। एक बार फिर बोल दो जी। 87258। हाँ जी। 83347। ये बाई का कंटैक्ट नंबर है। जे किसी भरा नूं ये मझ चंगी लगती है तो बाई नाल जरूर कंटैक्ट करो। इस तरह भी अपने चैनल में सपोर्ट करते रहो। थैंक यू बाई जी।